अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है? सारे ठीक हो? की हाल है? मैं बस यार क्या है वही मसला है। आज कभी मैं आ गया था, मेरा ना असल में भी मोबाइल मैं क्या कहते ख़राब हो गया था और उसकी वजह से कुछ इश्यूज आ गए थे, जिसकी वजह से मैं मोबाइल ब्लॉगिंग नहीं कर पाया। आपको पता लास्ट मेरी वीडियो हुआ है जिसमें हमारे बकरे आ गए, वो भी 23 की, पिछले से पिछले साल की। तो यार असल में मसला हुआ था, वायरस आ गया जिससे मोबाइल ख़राब हो गया था। और दूसरा ये है कि क्या कहते हैं, उसमें ना कुछ चैनल का इश्यू वगैरह आ गया था, डिलीट हो गया था। फिर मुझे मैं बहुत टाइम लगा, फिर उसके बाद मेरी क्लास 9 स्टार्ट हो गई थी। उसके अलावा भी मैं, क्योंकि आपको पता फिर उसमें टफ स्टडी, उसके बाद उसमें टाइम लगता है। उसके बाद फिर आज के मेरे बोर्ड्स हो रहे थे, वो ख़त्म हो गया था। मैं थोड़ा फ्री हूँ, तो इसलिए अब मैं चाह रहा हूँ कि मैं ब्लॉगिंग स्टार्ट करूँ। तो यार आप लोग सपोर्ट सपोर्ट करो, ठीक है? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो यार, सबसे ज़्यादा, ताकि सपोर्ट मिले भाई को। तो यार और और क्या हाल चाल? और मैं यार तुम लोग आजकल अब मैं जितनी अपनी डेली लाइफ रूटीन वगैरह सारी अपनी ब्लॉगिंग होगी, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया करूँगा, ठीक है? और साथ मैंने आपको बताना कि जैसे यार आप लोगों को पता, आप लोगों को शायद पता हो कि हमारे पास कुछ बर्ड्स पड़े हुए हैं, जिसमें कॉकटेल्स है हमारे पास, लव बर्ड्स हैं, ठीक है? जिसमें से मैं आपको भी दिखाता हूँ, कुछ मैं अभी आपके साथ वीडियो शेयर कर दूंगा। बाकी कुछ मैं अभी आपको दिखाता हूँ आज के अपडेट किया है, क्योंकि उन्होंने आपको कॉकटेल का एक पेयर है जिसने क्या कहते हैं पहला ही क्लच दिया था, उसमें से 2 चिक्स निकले थे। अब हमारे पास 4 निकले, जिसमें से एक रेड आई। मैं आपको सारा दिखाता हूँ, ठीक है? चलते हैं उनके पास, उनको सारा दाना पानी डालते हैं। यही हमने सो फूड के लिए ना ब्रेड ले पकड़ ली, वैसे हम अंडा ब्रेड डालते हैं, बस आज हम ब्रेड डालेंगे, तो बाकी उनका दाना पानी A few moments later. सारे ना सामान को थोड़ा इग्नोर करना, क्योंकि यहाँ पे ना थोड़ा काम कुम हो रहा था, जिसकी वजह से इसलिए यहाँ पर रश लगा हुआ है। बाकी ये देखो, ये हमारे पास 2 की रेस मैं कुछ वीडियो ऐसे शेयर कर दूंगा, जिसमें से हमारे पास क्या कहते हैं एक लुटीनो की लवबर्ड का पेयर था, लुटीनो ये कॉमन ग्रे का। बाकी एक हमारे पास ये पेयर है, ठीक है? एक हमारे पास लवबर्ड का एक कहते हैं एल्बाइनो का पेयर, और एक हमारे पास पार्पल ग्रीन अपलाइन का है। जिस भी भाई को चाहिए वो कमेंट कर दे, मैं उनको डिलीवर कर दूंगा, वो हो सकता है अगर मुमकिन है, ठीक है? बाकी मैं आपको इनकी प्रोग्रेस दिखाता हूँ, और देखें आप इनके बोग किस जाते हैं, ठीक है? पहले इसी पेड़ ने ना 2 बच्चे निकाले थे, 2 डेड इन शेल हो गए थे, मतलब अंडे के अंदर रह के मर गए थे। ये आप देख सकते हो, ये 4 चिक्स हमारे पास निकले, जिसमें से 3 ब्लैक आइज है और एक हमारे पास रेड आइज है। रेड आइज की भी आंख खुल चुकी है, ये इनको हमने रिंग रूम डालने। ये तकरीबन काफ़ी आंख खोल गई, पोटा भी पेरेंट ने अभी फीड कराई हुई है, पोटा अच्छा खासा भरा पड़ा है। ये हमारे पास पहले नंबर वाला बच्चा है जो सबसे पहले आ चुका था। ये ब्लैक आइज में ही चेक कर सकते हैं, 4 यहाँ पर चिक्स निकल आए हैं। तो अब हम इनकी जल्दी से दाना पानी डालते हैं, और बाकी इनमें से हमें इनमें थोड़ा सा इनमें नेस्ट डालना है, वो चेक यार अब हम इनकी दाना पानी डाल देते हैं। काम खराब है। इसको इसके अंदर भर लेते हैं, इससे आसानी रहती है कि बाहर को इसको उठाना नहीं पड़ता, इसी के अंदर सामान दिया जाता है। तो यार ये अब हम इनमें सबसे पहले डाल देते हैं ब्रेड, डाल देते हैं ब्रेड के बिल्कुल छोटे छोटे भूरे करके कहते हैं हमने डाल देने हैं। तो खाने को भी और छोटा छोटा भूर दिया, मैंने भूर दिया, ठीक है? अब हम लोग को देते हैं हम दाना।
गया कि हमने इनके साथ रेडी डाल देते, ठीक है, जैसे जब उनको भी देते थे उनको कुछ ना कुछ ऑफर में दे देते। इसके थोड़े बड़े पीस रखते हैं, मुझे लगभग का वो पता था बड़े पीस रखते हैं गाँव में। पानी अभी है, पानी की भी जरूरत नहीं, पानी बाद में अगर जरूरत पड़ेगी तब डालते हैं। यार मैं ना ऊपर से उनको दाना पानी डाल के तो सारा नेशनल डाल के तो नीचे आ गया था, इससे मैं कुछ लोग भी मिसिंग हो गए। बाकी भी कुछ मेरे पास पहले की वीडियोस पड़ी हैं, वो भी साथ में ऐड कर दूंगा बर्ड्स की, ठीक है। बाकी आप देखो, और इंशाल्लाह इस तरह मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपके लिए रोज़ व्लॉग बनाया करूँ, रोज़। यार भाई को सपोर्ट करो, ठीक है। अभी चैनल तो बहुत डाउन, अभी तो 50 सब्सक्राइबर भी कुछ समझ में आते हैं, तो करो यार, कुछ सपोर्ट करो, ठीक है। इंशाल्लाह मैं रोज़ आप सबके लिए रोज़ व्लॉग बनाऊंगा। आपने सपोर्ट करना है, ठीक है। लाइक शेयर कमेंट करके मुझे बताओ, जिसको भी जो भी सभी बर्ड चाहिए हुए मुझे बता देना। लेकिन हाँ, लाहौर के अंदर अंदर ही मैं ये डिलीवर कर सकता हूँ बर्ड्स को। जिसको भी चाहिए वो मुझे कमेंट करे, फिर मैं कमेंट नंबर में अपना कॉन्टैक्ट नंबर सेंड करूँगा। फिर जो बंदा मुझसे लेना चाहेगा मुझसे रब्ता करें। ओके, शुक्रिया, अल्लाह।